ये भाई हमारा ट्रैक्टर है 855, जो हमने शोरूम से नया उठाया था नगद। ये इसमें थोड़ी सी मिस्टेक है, हमने 4 महीने बाद इसको देखा, जो गारंटी में है खैर ट्रैक्टर। ये देखिए आप, ये चटका दिख रहा है यहाँ पे। ये शोरूम वाले क्या क्या चिपका देते हैं, देखते भी नहीं है ट्रैक्टर को। देखिए